सिटी थाना अंतर्गत पत्थरकट्टा चौक पर रेलवे ठेकेदार विश्वामित्र राय के ऊपर मोटरसाइकिल से आए अज्ञात अपराधियों ने चलाई गोलियां। बता दे कि रेलवे ठेकेदार विश्वामित्र राय अपने चिराचास स्थित आवास से हुंडई कार में सवार होकर बोकारो मॉल जा रहे थे। इस क्रम में पत्थरकट्टा चौक के नजदीक बाइक से आए दो अपराधियों ने ताबड़तोड़ 2 गोलियां चलाई, जो सीधे कार के बाएं तरफ की गेट पर जाकर लगी, जिससे दरवाजे पर छेद हो गए। जिसके बाद बोकारो डीएसपी सिटी ज्ञान रंजन ने इस घटना को संज्ञान में लिया और त्वरित कार्रवाई करते हुए जांच शुरू कर दी है। सिटी डीएसपी ज्ञान रंजन ने भरोसा दिलाया है कि जल्द ही इस कांड को उद्भेदन कर अपराधियों को दबोच लिया जाएगा। न्यूज लेंस के लिए बोकारो से सत्येंद्र गिरी की रिपोर्ट। हमारे सामने पत्थरकट्टा चौक से आगे गए, गोली चला। कितना गोली? 2 गोली। मतलब किस चीज़ से थे अपराधी? क्या बोले? अपराधी की मोटरसाइकिल से। कितने थे? एक मोटरसाइकिल में 2। क्या कारण लग रहा है कि गोली चला? कारण हमारे समझ में नहीं आता। हम रेलवे में कॉन्ट्रैक्टर है, कारण रेलवे कॉन्ट्रैक्टर ही हो सकता है, बाकी तो कुछ होगा नहीं। किसी तरह का कोई पहले फोन? नहीं। सूचना मिली कि कुछ देर पहले चिराचास में रहने वाले राय जी हैं, जो रेलवे में ठेकेदारी करते हैं। इनका काम कोटशिला में चल रहा है, तो इन्हीं के ऊपर अज्ञात लोगों के द्वारा गोली चलाई जाने की बात आई है। तो घटनास्थल पर जाकर निरीक्षण करने के पश्चात ये इनकी गाड़ी जो I-20 है, उसमें 2 गोलियों के निशान पाए गए हैं और आगे इनके बयान पर हम लोग प्राथमिकी दर्ज करके अनुसंधान करेंगे। न्यूज लेंस में खबर की सूचना देने के लिए संपर्क करें और वीडियो व्हाट्सएप करें। हमारा संपर्क नंबर है